तो हाँ गाइस, आखिरकार अटैक ऑन टाइटन के फाइनल सीजन का पार्ट 3 का टीजर आ गया है, जो कि जनवरी में ही रिलीज होने वाला था, लेकिन अब डिले होकर मार्च में रिलीज हो रहा है। लेकिन आपने कुछ यहाँ पे नोटिस किया, यहाँ पे हमें एरन का चाइल्ड फॉर्म दिखाया गया है, जो हमें एरन के दो मेन कैरेक्टर डेवलपमेंट पॉइंट को दिखाता है। एक वो बच्चा जो इग्नोरेंट है और सबको मारना चाहता है, और एक जिसकी मेंटल स्टेट पीक है, हु इज सो मैच्योर दैट ही नोज द इंपॉर्टेंस ऑफ लाइफ एंड इमोशंस। तो ये यहाँ पे प्रिय किया जाता है कि फाउंडिंग टाइटन जब से एरन ट्रांसफॉर्म हुआ है, तब से सिर्फ हमें चाइल्ड एरन दिखाया जा रहा है, जो एरन सबको मार के फ्रीडम चाहता है। तो और ऐसे एनिमेज की थ्योरीज और पॉप कल्चर के बारे में जानने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।